सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग गाइस। बहुत दिनों बाद व्लॉग स्टार्ट किया क्योंकि मेरा गोप्रो का बैटरी दोनों के दोनों फूल गया था, उसका सूजन आ गया था उसके शरीर में, तो दोनों बैटरी फेंकनी पड़ गई थी मेरे को। सो आज गोप्रो का दोनों बैटरी भी नया है और माइक भी नया लिया हूँ क्योंकि माइक का भी मेरा तार बीच से कट गया था ये वाइज़र की वजह से। तो बहुत दिन बाद मोटो व्लॉगिंग पर आया हूँ गाइस। आज जा रहा हूँ मैं मेरे भैया के पास और थोड़ा सा काम है। मैं जा रहा हूँ अभी ये क्या बोलते हैं, कृति नगर। सो भैया है और साले हैं मेरे, भैया के साले लक्ष्मण के पास, जो आप लोग काफ़ी वीडियो में उसको देख चुके हो। सो वॉइस कैसी आ रही है गाइस बताना। सो मैं भी पहली बार चेक कर रहा हूँ। ये मैं लिया हूँ मोनो का माइक। सो देखते हैं इसका टेस्ट करते हैं कैसा आता है, इसका विन वॉइस कैसा होता है, इसका चेक भी हो जाएगा। सो आप लोग को इसका विन क्वालिटी कैसा आता है, सो आप लोगों को मैं अगर अच्छा लगे, इसका वॉइस कॉन्सिलेशन वाला अच्छा लगे तो आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप भी परचेस कर सकते हो इसको। सो बहुत दिन बाद आज तबीयत भी ठीक नहीं है। सो अभी मेरे को जाने का काफ़ी ज़रूरत है, मेरे को वहाँ पर कुछ काम है इमरजेंसी मेरा। सो अपना पर्सनल काम से जा रहा हूँ, तो मैंने सोचा थोड़ा सा ब्लॉग भी बना लेता हूँ, अब माइक टेस्ट भी हो जाएगा। गोप्रो की नया बैटरी आई है तो थोड़ा सा वीडियो बना ही लेते हैं, बहुत दिन हो गया वीडियो बनाए नहीं। सो इसीलिए निकला हूँ गाइस। तो बहुत दिन बाद वीडियो बनाने में जुटा हूँ क्योंकि पहला वाला मेरा दूसरा डब्लू कूल बॉय जो चैनल था मेरा, वो उसमें से मन हट ही गया मेरा, उसमें व्यू ना आता है उसका, पता नहीं क्या हो गया, ख़राब ही हो गया समझ लो। 3500 सब्सक्राइबर होने के बाद भी उसमें व्यूज़ बिल्कुल ही कम, 10-15 व्यूज़ आती है, पता नहीं क्या हो गया है। सो इसलिए वो चैनल को मैं काफ़ी इग्नोर कर चुका हूँ इस चैनल को। अभी ये दूसरा चैनल है स्लो कूल बॉय। सो आप लोग इसमें बहुत सारा प्यार दिखाइए। तो आप लोगों को देखा होगा नेपाल गया था मैं पिछले 2-3 महीने पीछे, 2-3 महीने का हुआ, 1.5 महीने हुआ है, 1.5 महीने पीछे मैं नेपाल गया था, वहाँ का काफ़ी सारा वीडियो बनाया। फिर ज़्यादा दिन के लिए गया नहीं था, 15 दिन के लिए गया था, उसमें भी थोड़ा थोड़ा वीडियो बनाया हूँ गाइस, आप लोग भी देख लेना। सो एकदम सपोर्ट करना गाइस, नेपाली है, इंडियन है, कहीं से भी आप लोग देख रहे हो, कहीं से भी वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट में बता देना आप कहाँ से वीडियो देख रहे हो। सो अब ठंड बढ़ गई है दिल्ली में गाइस, काफ़ी ज़्यादा ठंड है। अभी तो दिन में 2-2:30 बज चुका है, तो थोड़ा सा धूप आई है तो थोड़ा सा गर्म है, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है सुबह शाम, हालत ख़राब हो जाती है। अभी भी मैं फुल जैकेट पहन के घूमा हूँ और मास्क लगा रखा हूँ मुख पे, इसीलिए वॉइस भी थोड़ा सा धुंधला सा है ना, थोड़ा मोटा मोटा सा आ रहा होगा, ऐसे जुकाम भी हो रखी है मेरे को। बहुत दिन बाद राइड निकला हो ना गोप्रो के साथ, थोड़ा सा खींच लेते हैं, मज़ा आएगा क्योंकि आज अकेला भी हो, पीछे कोई होता है तो थोड़ा बाइक भी दुख मान जाता है कि भागता नहीं है। अभी थोड़ा अकेले हूँ और टेस्ट करते हैं थोड़ा सा, आती है वॉइस कैसी आती है आप लोग बताना गाइस। क्या बात है भाई, मज़ा आ गया। लेकिन ठंड बहुत है ना, भगाने में भी बहुत डर लगती है यार, इतनी ठंड है, हाथ पैर पूरा जाम हो जाता है। लग रही है अभी धूप, लेकिन ठंड बहुत है, एकदम चिल्ड हवा फेंक रही है ना, तो बहुत ठंड है गाइस, इसलिए थोड़ा संभाल के भगानी पड़ती है ऐसी चीज़ों में ना। ऐसी तबीयत मेरी काफ़ी ख़राब हो चुका है, रात को तो मेरे को बुखार हो गई थी। बाइक के लुक ना अलग कुछ लग रहा होगा, नहीं इसमें मैंने ये बस ये लगा रखा है, अब इसको मैंने सर्विस भी नहीं कराया, काफ़ी 2-2.5 महीने हुआ गांव से आने के बाद, सर्विस ही नहीं कराया। जाने के टाइम मैंने सर्विस करा के गया था, अब 2.5 महीने करीब हो चुका है, सर्विस कराने का टाइम भी आ चुका है। सो देखते हैं कब टाइम मिलता है। ये लो मेरे को जाम भी मिल चुका है, आज संडे का दिन है फिर भी जाम।
दिल्ली है भाई, दिल्ली में जाम नहीं मिला तो काहे का दिल्ली है कि नहीं गाइस। बोलने में भी काफ़ी दिक्कत हो रही है यार मेरे को ना, जुकाम की वजह से, और खांसी भी हो रही है ऊपर से। ये हमारे राइडर भी आगे जा चुके हैं। यार की गल्ला होता नहीं बाबू, देखना, देख लो गाँव, देख लो, ये हमारा साला भी गाड़ी साफ कर रहा है। क्या ये कर क्या रहा है तू? गाड़ी साफ कर रहा हूँ। कितना टाइम लगेगा? किसका है ये? नई गाड़ी आई क्या ये? नहीं है, नई गाड़ी आ रही है। पुरानी है। तो इतनी जल्दीबाजी में क्यों कर रहा है? अरे टाइम थोड़ी ना यार, कॉस्ट तो है यहाँ लॉक। कब तक आएगा? कब तक खाली हो जाएगा बाबू? क्या बात कर रहा है यार। मेरा भी यार गाड़ी का ना वो नंबर प्लेट गिर गया, उसको फेविक्विक लाके चिपकाना है। देख सकते हो गाइस, मेहनत करना पड़ता है तभी आती है पैसे। देख इतनी बड़ी गाड़ी है, लोंडा अभी साफ कर रहा है मजे से। वाइपर चलाया के? चलो देख सकते हैं, अभी दिखाता हूँ आपको नंबर प्लेट कैसी टूटी हुई है। देख सकते हैं नंबर प्लेट, देखो ये सारा हिल गया है और टूटा है। ये है ना, ये यहाँ पर फेविक्विक लगा के चिपकाना है। ये चीज़ निकल गई है, ये देखो यहाँ से टूट गया, यही है, देख सकते हो। और यहाँ पर फेविक्विक लगा, पहले जोड़ा हुआ था मैंने, दोबारा ये ना एक बार गाड़ी में ना पीछे साइड में लग गई थी तो उसकी वजह से ये निकल गया है। इसको दोबारा जोड़ना पड़ेगा यार, बहुत हिल रहा है ये, बार बार खट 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 की आवाज़ आ रही है ना, दिक्कत हो रही है। तो जाता हूँ फेविक्विक लेके चिपकाता हूँ इसको ना। सो फाइनली गाइस मैं पहुँच चुका हूँ भैया के घर। भैया के अभी छुट्टी हुआ ही नहीं है, तो अभी भैया का यहाँ पर रूम बन रहा है। ये देख सकते हो, पहले इस रूम पे बैठते थे, अभी सामान ऐसे बाहर फेंके पड़े हैं। ये हमारा राम बहादुर अभी मटन बनाया जा रहा है। क्या बना रहे भाई साहब? लाइक करो, फॉलो करो, बंदे हो ना मुला वीडियो न बनाना यार। राम रे, देख के हो तो यार, ये कुक यार, शेफ साहब। ये देखो ये नंगे भाई साहब, ये देखो इनका नंगा देखो। चलो गाइस, अभी भैया आएंगे तो मेरे को निकलना है। बाल देख रहे हो कैसे, हेलमेट पहनने के बाद बाल कैसे उखड़ रहा है। सो तबीयत भी ठीक नहीं लग रहा, फटाफट करके यहाँ से निकल जाता हूँ गाइस। तो मिलते हैं थोड़ी देर बाद। सो फाइनली गाइस मैं निकल चुका हूँ, काफ़ी अंधेरा हो चुका है, रात का 8 बज चुका है गाइस, देख सकते हो। और दिल्ली में देख सकते हो ये कोहरा, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा लग रहा है। इतना ओस पड़ रही है ना, इतनी ठंडी लग रही है ना, वो पूछो मत। एकदम स्लो गाड़ी चला के जा रहा हूँ, क्योंकि ऐसी टाइम पे गाड़ी भगाना और थोड़ा जल्दबाजी में निकलना काफ़ी रिस्क का काम होता है गाइस। आप लोग भी काफ़ी सारे बाइकर हैं तो थोड़ा सेफ ड्राइव करें। देख सकते हो, लग रहा है, ऐसे लग रहा है कि 12-1 बज गया है और हाईवे पे निकल रहा हूँ। और इतनी ठंडी हवा चल रही है ना भाई साहब, हाथ काम नहीं कर रहे बिल्कुल भी, इतनी चिल्ड हो रखी है, काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रखा है। तो पता नहीं वीडियो क्वालिटी कैसी आई है, अच्छा आया कि नहीं आया, मेरे को कुछ दिखाई नहीं दे रहा। बस मैंने कैमरा ऑन कर लिया है, तो अभी घर के लिए निकल रहा हूँ। दिल्ली छावनी पहुँच चुका हूँ अभी। ओ भाई साहब इतनी ठंड। सो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? बहुत दिन बाद वीडियो GoPro में आज बनाया हूँ। सो आप लोगों को कैसा लगेगा? जैसे भी लगा हो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना गाइस, शेयर कर दो, सपोर्ट करो गाइस। और निकलते हैं घर के लिए, मिलते हैं जल्दी से नेक्स्ट पार्ट ब्लॉग। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, जय नेपाल, जय गोरखा गाइस। देख सकते थे हमारा, ये देखो गाड़ी ठोक के भी फिचका आ गया ये।
वैगन आर का एकदम बम एकदम पिचक गया है। बहुत संभाल के गाड़ी चलानी पड़ती है यार, ऐसे में ना धुंध में कुछ दिखता भी नहीं है, अंधेरा अंधेरा हो रखा है चारों तरफ। सो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट ब्लॉग।